ये मिनी किटन आया हुआ है और ये यूरोप के लॉट में निकला हुआ है, ठीक है। बहुत अच्छा क्वालिटी है और ये बना हुआ है सर कोरिया के लिए, ठीक है। मेड चाइना है मगर बनता है कोरिया के लिए। इसका स्विच देखो, ये 3 प्लग वाली है, ठीक है। बाकी ये बॉडी स्टील की है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। इधर से ऑन ऑफ होती है, ठीक है ना, ये ऑन ऑफ बटन है और इधर से खोल जाती है। बहुत अच्छा क्वालिटी है और अंदर सारा स्टील की है और हाथ भी में आसानी के साथ धो सकते हो आप। और बहुत अच्छा क्वालिटी है सर, ये लॉट पे आती है, ठीक है ना। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। ये सिर्फ 3 पीस पड़ा हुआ है, ज़्यादा नहीं है और बहुत हैंडी है और बहुत छोटा है, ठीक है ना। और इसका कंजम्पशन जो है ना, बिजली का कंजम्पशन मैं आपको बता दूँ, ये 2000 वाट की है, ठीक है। ये बना हुआ है साउथ कोरिया के लिए और क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। और इसमें एक रेड कलर है और एक ये पिंक कलर है, 2 कलर है, ठीक है। अच्छी क्वालिटी है, ठीक है। आप बेस भी देख सकते हो, इसका ये डब्बा है और इसका ये कैटल है, ठीक है। बहुत बेहतरीन चीज़ है सर, बहुत आला क्वालिटी है। 1 मिनट में चाय पकाएगा।